फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर आए हैं इटालियन डोलोमाइट्स में। ये इस जगह का नाम है रिफ्यूगो चैंपियंस और ये कोई 1000 मीटर की बुलंदी पे वन ऑफ द बेस्ट। घंटे की हम हाइक के बाद यहाँ पहुँचे। फ्रेंड्स, यहाँ पर चल रहा है संग के साथ। मेरा गिलास अभी मैं आपको निकाल के देता हूँ, इसमें रखा है। ये तो पावर बैंक तो नहीं है। केबल है तुम्हारे पास? केबल है तुम्हारे पास? केबल अभी हम आपको दिखाएंगे कि सारा एक्चुअली 1630 मीटर्स है ये रिफ्यूगो चैंपियनशिप लॉन्ग मंदी। यार ये 1630 मीटर है यहाँ पर गेस्ट हाउस का। और ये सब बादल नजर आ रहे हैं, अगर आपको ये सब बादल है और बारिश लगी है यहाँ पर। If you can see 1630 मीटर है। सभी वहाँ चलते हैं, एक घंटा डेढ़ में वॉक किया और सब बादल नजर आ रहे हैं आपको। अभी लॉकडाउन खुला है यहाँ पर, सब बेस्ट। साथ साथ हम आपको सही हेलीपैड दिखाते हैं। आपको यहाँ पर हेलीपैड और ये यहाँ पर अभी स्टार्ट हुआ लॉकडाउन के बाद, तो यहाँ पर लोग अभी नहीं है। इसी हफ्ते लॉकडाउन का एक्टिविटीज का और बड़ा अच्छा स्पॉट है ये। बड़ी खूबसूरत जगह है। यू कैन सी, अगर आपको नज़र आ रहा है यहाँ बारिश, देखिए सब बादल हमारे नीचे है। एक्चुअली सब बादल नीचे हैं और ऊपर से सब बादल ही बादल हर जगह। और यहाँ पर टेम्परेचर अभी कोई है कितना, 5 चेक करता हूँ मैं टेम्परेचर कितना है यहाँ पर। टेम्परेचर कोई यहाँ पर 10 डिग्रीज है अभी, लेकिन फिर यहाँ पर ऐसा हो रहा है अभी 5 डिग्रीज। तो फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखें, आपसे फिर बात होती रहेगी। टेक केयर।